बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बहुत ही मज़ेदार किस्म की शलजम गोश्त की रेसिपी आपके साथ शेयर करेंगे। यहाँ पर मैंने 1 कप ऑयल ले लिया है, इसको गर्म होने देंगे। इसमें मैंने 2 मीडियम साइज़ जो है वो प्याज लिए हैं, उसको इस तरह स्लाइस में कट कर लिए हैं। इसको हम जो है लाइट जो है वो गोल्डन कर लेंगे। यहाँ पर जो है वो ऑयल जो है वो एक पैन में डाल लेंगे, इसको गर्म होने देंगे। ऑयल जो है वो गर्म हो गया। अब हम इसमें आधा किलो शलजम, ठीक है, इनको फ्राई कर लेंगे जब तक जो है हमारे प्याज लाइट गोल्डन होते हैं। तो इस तरीके से शलजम की एक तो खुशबू भी कुछ लोगों को पसंद नहीं होती, तो ख़त्म हो जाती है और ना ये बड़े मज़ेदार से फ्राई हो जाते हैं, टेस्ट बड़ा अच्छा हो जाता है इनका। बस 2 से 3 मिनट में इसको फ्राई कर लूँगी। शलजम जो है वो फ्राई हो गए हैं, ये देखिए ऊपर लाइट गोल्डन सा ना इसके आ गया। बस इतना ही आपने इसको फ्राई करना है, इससे ज़्यादा नहीं। प्याज जो है वो लाइट गोल्डन हो गया। अब हम इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट डालेंगे 1 चम्मच, ठीक है, 1 बड़ा चम्मच आपने इसमें डाल देना है। इसको भी लाइट गोल्डन होने देंगे। अच्छा जी, अब हमने आधा किलो जो है गोश्त इसमें डाल दिया है। मेरे पास जो है वो बीफ का गोश्त है, आप चाहे मटन का भी शामिल कर सकते हैं। अब हम इसको 1 से 2 मिनट फ्राई करेंगे। फ्राई हो गया है हमारा गोश्त। अब हम इसमें जो है थोड़ा सा पानी शामिल करेंगे ताकि जो मसाले हम इसमें शामिल करेंगे वो जले नहीं। तो अब हम मसालों में जो है वो सबसे पहले शामिल करेंगे काली मिर्च का पाउडर, ठीक है, ये ½ टी स्पून है मेरे पास। उसके बाद लाल मिर्च पाउडर 1 टेबल स्पून, नमक हस्बे ज़रूरत हस्बे ज़ायका ½ टेबल स्पून, और हल्दी भी हमारे पास 1 टीस्पून ये शामिल कर दी है। इसको अच्छे से जो है वो मिक्स करेंगे। अब जो है मसाले अच्छे से मिक्स हो गया। अब हम इसको जो है 3 मिनट के लिए भून लेंगे। साथ ही हम इसमें जो है वो साबुत मसाला डालेंगे, 2 स्टिक दालचीनी की, 3 से 4 लौंग और 1 बड़ी इलायची। इसकी खुशबू बड़ी अच्छी आती है। अब हम इसको भून लेंगे। अब हम इसमें पिसा हुआ सूखा धनिया डाल देंगे 1 टेबल स्पून। अब जो है हम इसको भून लेंगे अच्छे से। अब मैंने यहाँ पर 2 दरमियानी साइज़ के टमाटर लिए थे, इसको काट लिए, इसको हम इसमें शामिल करेंगे। अब हम इसमें 1 गिलास जो है वो पानी शामिल करेंगे और प्रेशर लगाएंगे इसको 10 मिनट के लिए। 10 मिनट जो है वो प्रेशर को हो गए थे, तो मैंने प्रेशर खोल लिया। तो अब हम इसको जो है वो भून लेंगे। देखें ऑयल जो है ना वो पहले ही लदा हुआ है। तो बस 2 से 3 मिनट हम इसको भूनेंगे। गोश्त जो है वो गल गया। अब जो है ना बर्तन चेंज कर लिया और उसमें थोड़ा सा ना मुश्किल हो रहा था। इसमें ½ टेबल स्पून हम कश्मीरी लाल मिर्च डालेंगे, कलर के लिए डालते हैं। इसका ना कोई भी मतलब जायका नहीं होता, सालन का कलर जो बड़ा प्यारा सा आ जाता है। अब हम इसमें सब्ज़ मिर्च डालेंगे कट लगाकर, इसका बड़ा अच्छा सा टेस्ट आता है। अब जो है हम इसमें जो है वो शलजम डाल देंगे। अब हम इसको जो है अच्छे तरीके से जो है वो भून लेंगे। हमने इसको जो है अच्छे तरीके से भून लिया है। अब आपको जितनी ग्रेवी चाहिए उस लिहाज से आप पानी डालकर इसको हल्की आंच पर जो है वो पका लें। तो अब मैं इसमें पानी डालूँगी। अच्छा, अब हम इसमें 1.5 गिलास पानी डाल देंगे और इसको हल्की आंच पे जो है वो पका लेंगे ताकि हमारी शलजम जो है ना वो अच्छे से गल जाए। और आपके साथ फिर मैं इसकी फ़ाइनल लुक शेयर करती हूँ। ये देखिए जी, हमारे शलजम गोश्त जो है वो बिल्कुल रेडी हो गए हैं। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरी ये रेसिपी बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। अब एंड पे जो है वो हम धनिया जो है वो डाल देंगे, बड़ा इसका ना अच्छा सा दिखता है। और उसके बाद हम इसमें गरम मसाला डालेंगे ½ टी स्पून। मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें। खुश रहें, आबाद रहें, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।